आपका नाम क्या है? नाम मनिंदर सिंह है जी। एज क्या है? एज 35 साल। ये आपको जो हिचकी की समस्या है, कब से हो रही थी? कम से कम 9 दिन से रेगुलर हो रही थी और सोने के बाद ही पता लगता था कि हाँ बिल्कुल ठीक हुई है। तो ये दिन में लगातार आ रही थी या? पूरा 9 दिन से ही लगातार आ रही थी, पूरा दिन में भी, रात को भी, दोपहर में, सुबह भी, शाम को भी। तो इसके लिए आपने कोई मतलब अलग से कोई कोई और पद्धति यूज़ नहीं करी एक्यूप्रेशर के अलावा, जैसे कि कोई आयुर्वेदिक थेरेपी या इंग्लिश थेरेपी, इनका सहारा नहीं लिया? इनसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा? मैं कहीं भाग दौड़ नहीं करी, मैंने तो सिर्फ ये इन चीज़ों के सहारे, एक्यूप्रेशर ये, एक्यूप्रेशर पॉइंट। हाँ, एक्यूप्रेशर पॉइंटों के सहारे, इन एक्यूप्रेशर पॉइंटों के सहारे मेरे को कम से कम 15 से 20 मिनट में मेरे को पूरा आराम लग गया और मेरी 8-9 दिन की लगातार की हिचकी बिल्कुल शांत हो गई, बंद हो गई। तो आप एक्यूप्रेशर को कुछ मानते हैं कि हाँ, कुछ इस थेरेपी में दम है? मैं आज इसको मान गया जी पूरा कि हाँ इसमें वाकई में एक अलग जान है, दम है। क्यों है? क्योंकि 9 दिन से आए भी रेगुलर हिचकी अगर अचानक बंद हो जाए 20 मिनट में, 15 मिनट में, तो काफ़ी बढ़िया है। तो क्या ये लोगों को एक्यूप्रेशर कराना चाहिए? हाँ जी, इसका यूज़ करना चाहिए। एक बार ज़रूर। कम से कम विश्वास तो एक बार ज़रूर करना चाहिए। चलो, थैंक यू बहुत बहुत आपका, कि आपने अपना जो है सच्चा फीडबैक दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।